अगर इस कोयले की ट्रेन के ऊपर जगह जगह पर पानी का छिड़काव न किया जाए तो यह कोयला कोल पावर हाउस तक पहुंच ही नहीं पाएगा, जिसके कारण कोल के बिजली प्रोडक्शन में भी कमी हो जाएगी। आखिर कोयले में पानी का छिड़काव क्यों किया जा रहा है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, कोयला बहुत ही ज्यादा फ्लेमेबल सब्सटेंस होता है जो थोड़ा सा भी रगड़ या फ्रैक्शन से आग पकड़ सकता है और चलती ट्रेन पर कोयले में आग लगने के चांस काफी ज्यादा होते हैं। कोयले को आग से बचाने के लिए ही पानी का छिड़काव किया जाता है और कोयला हमेशा ट्रेन की खुली वैगन में ही ट्रांसपोर्ट किया जाता है, क्योंकि इसे कोल पावर हाउस में अनलोडिंग करना आसान है और खुली वैगन में आग लगने से यह दूर से ही दिख जाता है।